आज आप लोगों को चलिए कुछ हम अलग रिपेयरिंग करके दिखाने वाले हैं। ये देख सकते हैं हमारे पास जो है बहुत पुराना ये 4440 एम्पलीफायर है फ्रेंड्स। इसको कंप्लीट जो है हम रिपेयरिंग करने वाले हैं और ये पूरा जो है एकदम भंगार है, एकदम लग रहा है बहुत पुराना ये रखा हुआ था। ओके, चलिए इसको कंप्लीट खोल के देखते हैं। इसको हमने खोल लिया है एम्पलीफायर को। सिंपली आपको देखिए सबसे आसान तरीका है रिपेयरिंग करने का। पहले आप जो है ये वाला एम्पलीफायर को बैटरी पर ही चेक करें। कंप्लीट जो है रिपेयरिंग होने के बाद जो है आप जो है लाइट पर इसको चेक कर सकते हैं। ओके, तो चलिए पहले हम उसी तरीके से करते हैं। पहले बैटरी पर ही इसको चेक करते हैं, उसके बाद कंप्लीट रिपेयरिंग के बाद आपको जो हम लाइट पे दिखाएंगे। ये देखिए मीटर को हमने यहाँ पे 20 पे सेट कर दिए हैं, ये देख सकते हैं डीसी पे। और सिंपली पहले तो हमको चेक कर लेना है वोल्टेज कहाँ कहाँ पे कितना कितना आ रहा है। ओके, ये देखिए ये जो दोनों है कैपेसिटर पे पहले चेक कर लेना है। ये देखिए 11-12 वोल्ट आ रहा है, उसका मतलब ये जो है ठीक है। और लाइट तो इसमें आ रहा है और इसमें जो है आपको 2 नंबर पे चेक कर लेना है। 2 नंबर या 1 नंबर पे 12 वोल्ट आएगा आपको। ये देखिए 11 वोल्ट आ रहा है कम्प्लीटली। तो आपको जो है ये आईसी भी ठीक है। ओके, तो क्या करते हैं इसमें, चलिए पहले तो डायरेक्ट यहाँ पे पैनल हम बदल लेते हैं। ओके, क्योंकि इसमें जो है बहुत पुराना पैनल है, गड़बड़ है। और जो ब्लूटूथ वाला नया पैनल होता है वो लगा के हम कम्प्लीटली, देखिए हमने पैनल तो लगा लिए हैं। अब सिंपली आपको चेक कर लेना है यहाँ पे प्लस माइनस जो है कौन सा है। नहीं तो नया लगाएंगे, अगर उल्टा आप डाल देंगे वोल्टेज तो वो जो है फटाक से ये जल जाएगा। ओके, तो ये सावधानी आप लोग ज़रूर रखें। पैनल लगाने से पहले जो है आप एक बार कंफर्म कर ले किधर प्लस और किधर माइनस में है। ओके, तो हमने यहाँ पे चेक करके यहाँ पे लगा दिए हैं। ये देखिए लाइट यहाँ पे कंप्लीट आ गया है। ओके, चलिए अब जो है टेस्ट कर लेते हैं पहले ऑडियो को। ये देखिए ये वाला स्पीकर हमने ले लिया है ऑडियो चेक करने के लिए। स्पीकर तो हमने जो है पीछे से लगा दी है, लेकिन ऑडियो यहाँ पे बिल्कुल ही नहीं आ रहा है। ओके, और यहाँ पे ये देख सकते हैं दोनों चैनल में हमने बारी बारी से यहाँ पे चेक कर लिए हैं। हमको लगा आईसी ठीक है, बट क्योंकि वोल्टेज तो है यहाँ पे ठीक ही दे रहा है आईसी पे, तो आईसी ठीक ही होना चाहिए। ओके, और ये पुराना एम्पलीफायर है तो सिंपली क्या है ना, पीछे वाला सॉकेट में भी अगर जंग लग जाता है तो उससे भी नहीं होता है। तो जब स्पीकर जो है इसमें से कनेक्शन होगा ही नहीं बोर्ड से, तो आप जो है कितना भी ट्राई कर लीजिएगा ऑडियो यहाँ पे देगा ही नहीं। तो सिंपली क्या करते हैं, चलिए हम पहले जो है स्पीकर का वायर जो है डायरेक्ट आईसी पर ही सोल्डिंग करके देख लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स आईसी तो कंप्लीट चेक करने के बाद हमको सही लगा। और सही लगा तो फिर क्या किए हैं, ये देखिए डायरेक्ट जो आईसी का यहाँ पे ये पिन होता है फ्रेंड्स, ये वाला देख सकते हैं, ये स्पीकर का वहीं पे जोड़ दिए हैं। और ये देखिए जो है इनपुट ये आवाज़ अभी ले रहा है। ओके, तो देखिए ये देखिए ले रहा है, तो इसका मतलब जो है आईसी ठीक है। ओके, इसको बाद में निपटाएंगे, अभी तो रहने दे रहे हैं। पहले तो जो काम मेन है उसको हम यहाँ पे करते हैं। ओके, तो पहले तो आप यहाँ पे आप लाइट दे करके देखते हैं क्या जो है ब्लूटूथ का यहाँ पे आया या नहीं। FM मोड, ये देखिए कंप्लीट यहाँ पे आ गया। और चलिए ये वाला जो है यहाँ से रिमूव करके उसमें हम एक बार चेक करते हैं। और फिलहाल में तो अभी आईसी हमने चेक किए हैं, ठीक था यहाँ पे डाल करके। फिर इसको भी यहाँ पे हम फिक्स करेंगे, क्योंकि ऐसे तो हम बजाएंगे नहीं। दोनों तो ये क्लियर यहाँ पे ये बज रहा है, थोड़ा सा वॉल्यूम में प्रॉब्लम है, बट ये काम जो है चल जाएगा। ओके, ये क्लियर बज रहा है। इसमें थोड़ा जो है तेल यहाँ पे डालना पड़ेगा। ओके, और ये जो इसको हम यहाँ से क्या करते हैं, इसको थोड़ा साफ कर दे रहे हैं और कंप्लीट आपको जो है और लगा करके फिर आपको दोनों चैनल में साउंड सुनाएंगे। ओके, साउंड जो है आप लोग सुन के ज़रूर जाना। फ्रेंड्स इसको हमने पूरा टाइट कर दिया कंप्लीट करके, ये देखिए अब बज रहा है। ओके, अब देखिए ये वाला चैनल में आपको हम चेक करवा दे रहे हैं।
और ये देखिए कंप्लीट हमने इसको रिपेयरिंग कर दिए। ऐसे रिपेयरिंग के लिए हमारे चैनल को जो है सब्सक्राइब जरूर कर लेना फ्रेंड्स। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में अलग रिपेयरिंग के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद।